ससुर सफेद कपड़ा। ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा रुको जरा सबर करो। मैं गरीब हूँ। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। तो उससे मेरा क्या फायदा? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अच्छा ठीक है, समझ गया। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? मारो हमको, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। अरे ये भगवान क्या जुल्म है। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। टेक्नोलॉजिया जल्दी वहाँ पे हटो। अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। ससुर सफेद कपड़ा। ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा ससुर सफेद कपड़ा। ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा रुको जरा सबर करो। मैं गरीब हूँ। सुना क्या? ये भी मेरी गलती है। नहीं भाई मेरी गलती है। नहीं मेरी गलती है। तो उससे मेरा क्या फायदा? और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। अच्छा ठीक है, समझ गया। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? मारो हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। अरे ये भगवान क्या जुल्म है। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। रोम रोम भाइयों, सिस्टम पार देंगे। टेक्नोलॉजिया जल्दी वहाँ पे हटो। अब तू गया बेटा, अब तू गया देख। ससुर सफेद कपड़ा। ऐसा मत करो मेरी जान। अच्छा